फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Realme C63 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में अगर आपके मोबाइल से कॉल करते समय आवाज़ नहीं जा रही है, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फ़ोन में फाइल का ऐप है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। अब इस ऐप के अंदर आपको ना नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है, ऐप्स, ठीक है। अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप लिखा है ना, इसे टैप करना है। अब देखिए इस पेज में आप नीचे आएँगे तो आपको ये एंड्रॉइड सिस्टम इसे टैप करना है। अब इसके अंदर आपको नीचे स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपको इस वाले पेज में क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका कैच के साउंड और डेटा 0 हो जाता है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन में छोटा-सा माइक होता है ना, माइक को आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, माइक में थोड़ी बहुत धूल-मट्टी चिपक जाती है जिसके कारण वो कॉल करते समय आवाज़ नहीं जाती है। ध्यान रखिएगा, माइक को ना हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी है, ठीक है। अगला काम ये करना है, इंटरनेट चालू करके मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सर्च बार में आपको सिस्टम सिक्योरिटी लिखना है, तो नीचे आपको सिस्टम सिक्योरिटी का ये ऑप्शन आता है, इसे टैप करना है। अब देखिए इस वाले पेज में आपको नीचे सिक्योरिटी अपडेट का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट करना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसमें सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा इरेज़ ऑल डेटा, ये वाला ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको इरेज़ ऑल डेटा पे आप दोबारा टैप करेंगे तो इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फ़ोन का जो डेटा है उसका बैकअप ले लीजिए अपने फ़ोन में। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये 2 काम पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है? तो मेरे बताए हुए तरीके आपको यूज़ करने से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना?